सोचिए, 2 लाख रुपए खर्च करके आईपीएस की वर्दी खरीदने वाला एक शख्स जो पूरे शहर में घूम रहा था, और यहां तक कि पुलिस भी पहले उसे असली आईपीएस समझ बैठी। ये है मिथिलेश माझी। जी हाँ, जिसने अपनी मासूमियत का ढोंग कर लोगों को झांसा दिया, सोशल मीडिया पर वीडियो बनाने और प्रसिद्ध होने के लिए झूठा किरदार निभाया। पर कहानी का असली सच क्या है? अब एक और कारनामा सामने आया है जो आपको चौंका देगा। क्या ऐसे लोग सोशल मीडिया पर प्रसिद्ध होने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं? देखिए मामला कैसे असलियत में बदलता है। इसे जानने के लिए हमारी फुल वीडियो देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।